गाइस अगर आपके भी Realme के 15T में यहाँ पे वॉल्यूम प्रॉब्लम से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, वॉल्यूम बहुत ज़्यादा कम है, या फिर ईयरफोन को आप यूज़ कर रहे हैं, ब्लूटूथ को कनेक्ट किए हुए हैं, तब भी कोई प्रॉब्लम है वॉल्यूम से, यहाँ पे आप जो है वॉल्यूम प्रॉब्लम को सोल्यूशन चाहिए, तो आप जो वॉल्यूम प्रॉब्लम से छुटकारा पाने के लिए जस्ट यहाँ पे सेटिंग्स के अंदर आना होगा। सेटिंग्स यहाँ पे ओपन हो जाने के बाद आपको यहाँ पे सर्च बार पे क्लिक करना है मोनो ऑडियो। यहाँ पे आप जो मोनो ऑडियो जैसे ही सर्च करते हो तो यहाँ पे एक ऑप्शन आ भी जाता है मोनो ऑडियो नाम से, तो आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। इस वाले ऑप्शन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो देखेंगे मैंने ऑलरेडी इस वाले सेटिंग्स को ऑन करके रखा था, आप में ऐसे ऑन नहीं रहेगा। एंड यहाँ पे कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाने के बाद आपको इसके क्लिक करके ऑन करना है। एंड यहाँ पे लेफ्ट राइट का ऑप्शन मिल भी जाएगा आपको, तो यहाँ पे आपको जो है अगर आप ब्लूटूथ को कनेक्ट करके ब्लूटूथ वगैरह को यूज कर रहे हैं अपने फ़ोन से कनेक्ट करके, तो यहाँ पे इसको जो है यहाँ से लेफ्ट राइट करके वॉल्यूम को अप डाउन कर सकते हैं। फिलहाल यह जो सेटिंग्स होती है फ़ोन के वॉल्यूम को कम या फिर अप डाउन करने के लिए ज़्यादा नहीं होती है।